हेलो बच्चों, तो तैयार है एक नई और चटपटी कहानी सुनने के लिए। ढोलू मोलू दो भाई थे। दोनों खूब खेलते, पढ़ाई करते और कभी-कभी खूब लड़ाई भी करते थे। एक दिन दोनों अपने घर के पीछे खेल रहे थे। वहाँ एक कमरे में बिल्ली के दो छोटे-छोटे बच्चे थे। बिल्ली की माँ कहीं गई हुई थी। दोनों बच्चे अकेले थे। उन्हें भूख लगी हुई थी, इसलिए खूब रो रहे थे। ढोलू मोलू ने दोनों बिल्ली के बच्चों की आवाज सुनी और अपने दादाजी को बुला कर लाए। दादाजी ने देखा दोनों बिल्ली के बच्चे भूखे थे। दादाजी ने उन दोनों बिल्ली के बच्चों को खाना खिलाया और एक एक कटोरी दूध पिलाई। अब बिल्ली की भूख शांत हो गई। वह दोनों आपस में खेलने लगे। इसे देखकर ढोलू मोलू बोले, बिल्ली बच गई। दादाजी ने ढोलू मोलू को शाबाशी दी। शिक्षा, दूसरों की भलाई करने से खुशी मिलती है। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई स्टोरी के साथ। तब तक के लिए पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए और पॉजिटिव करिए। बाय बाय।